ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਜੀ ਆਇਆ। ਤਿੰਨ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਬਲਟੋਹਾ ਸਾਹਿਬ, ਗੁਰਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਏ ਜੀ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੀ ਆਇਆਂ ਇਸ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਲਟੋਹਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕਿ ਦਲ ਬਦਲ ਕਾਨੂੰਨ ਹੋਰ ਕੜੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਕੀ ਇਹ ਮੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਲ ਬਦਲ ਹਰ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦਲ ਬਦਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ MLA ਇਲੈਕਟਿਡ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ MP ਇਲੈਕਟਿਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਲ ਬਦਲ ਤੇ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਨਾ ਹੋ ਕੇ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਮਿਆਦ ਤੈਅ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ 6 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂ 8 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਲ ਬਦਲ ਜਿਹੜਾ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਐਲੀਜੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਚੋਣ ਲੜਨ ਦੇ ਲਈ। ਰਾਵਣ ਜੀ, ਸਭ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਸੀ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਸਭ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਕਈ ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਹੈ। ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਬੜੇ ਜਿਹੜੇ ਠੋਸ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਦਲ ਬਦਲੂ ਕਾਨੂੰਨ ਆਇਆ ਹੈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸੁਧਾਰ ਆਇਆ ਹੈ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਿਆਸਤ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਗੰਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਆਪ ਇੰਨੇ ਗੰਦੇ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਗੰਦ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੰਦੀ ਸਿਆਸਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਨਾਰੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਧ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹੀ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਣ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਔਰ ਜੇ ਅੱਜ ਕਈ ਵਿਅਕਤੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪ ਦੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਕਰਕੇ ਜੇ ਪਾਰਟੀ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ 4-5 ਸਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਤੀਜਾ ਘਰ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ 'ਚ ਰੋਕ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ ਨੀ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹਨਾਂ ਅਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਤੇ ਰੋਕ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਾਣਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਲਗਾਤਾਰ ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬੀਜੇਪੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਆਗੂ ਅਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਛੱਡ ਕੇ ਬੀਜੇਪੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਏ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸਿੱਧਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬਿਆਨ ਦਾ ਜੋ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨੇਮ ਕਰੜੇ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਸਮਰਥਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਾਂ ਇਸ ਬਿਆਨ ਦਾ? ਨਵਨੀਤ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਨਾ ਇਸ ਡਿਬੇਟ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੁਹਾਵਰਾ ਹੁੰਦਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ, ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਾਟ ਯੂ ਪ੍ਰੀਚ। ਇਹ ਹੁਣ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਅੱਜ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਾਟ ਯੂ ਪ੍ਰੀਚ। ਉਹ ਪ੍ਰੀਚ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਉਹ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਹੁਣ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੀਚ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਲਾਗੂ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਦਲ ਬਦਲੂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਰੁਝਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੈਨ ਇੱਕ MLA ਸੀਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀਤਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦਵਾਇਆ, ਅਸਤੀਫਾ ਦਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਲੜਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ। ਇੱਕ 22 ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ 'ਤੇ ਇੱਕ ਖਰਚਾ ਥੋਪਿਆ ਗਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਬਰਬਾਦ ਹੋਇਆ, ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਉਂ ਪਈ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਰਕਰ ਨੇ ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਥੱਲਿਓਂ ਖਿਸਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣੇ ਲੀਡਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਦਬਾਅ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਅਗਲੀ ਭਵਿੱਖ ਵਾਲੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰੋ ਜਾਂ ਜਾ ਕੇ ਉਧਰ ਚੜੋ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਦੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਖਿਸਕਦੀ ਦਿਖਦੀ ਪਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਲਿਸਟ ਮੈਂ ਜੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀਏ ਉਹਦੇ 'ਚ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 4 ਜਿਹੜੇ MLA ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਦਲ ਹੁਣ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਬਦਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਦੂਜੇ ਲਈ ਬਣ ਜੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਲਈ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾ ਬਣੇ। ਇੱਥੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਹੈ ਸਵਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਗੁਬਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਦਲ ਬਦਲ ਕਾਨੂੰਨ ਕਰੜੇ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਦਲ ਬਦਲ ਕਾਨੂੰਨ ਕਰੜਾ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਲਾਗੂ ਹੋਏਗਾ। ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਏ ਜੀ। ਨਵਨੀਤ ਜੀ, ਇੱਕ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਖਰਚੇ ਦੀ ਬੜੀ ਚਿੰਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਟ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਣਾ
कैप्टन अमरिंदर सिंह अस्तीफा दे के फिर लोग सभा की चोन जी उतों करवा लगे ने, क्या वो खर्च अमृतसर के निवासियों से उस हल्के से नहीं पाएगा? यानी कि यह किसी वाल उंगल करनी बहुत सौखी हैगी है। और जी दूसरी दम बदली वाली गल है, ये जिहड़ा बल साहब ने कहा है यह बिल्कुल ठीक है कि कुछ ना कुछ जिहड़ा एंटी इन्फेक्शन कानून बनया सीगा पहला 1985 च बनया सी, फिर उहदी अमेंडमेंट होई 2003 दे विच, और पहला 130 सी फिर 230 कर दिता गया, वो तो काफी सख्ती नाल हो रहा और लोग उत्थे अंकुश लगता भी है। पर लेकिन जिहड़ा यह सिस्टम है जो वोटा नेड़े हो गई उदों इधर उधर जाना, यह पार्टियां बड़ी गंभीरता में सोचना पवेगा कि कम से कम 5 साल वास्ते जिहड़ा बंदा आता है, पिछलिया डिबेटा में भी आप गल करते रहे हैं कि 5 साल कम से कम आगे पार्टी की सेवा करे। राय साहब मैं तुम्हें विचकार रोक रहा राय साहब, जी गल तुम कह रहे हो शायद मान साहब मेरी गल नाल इत्तेफाक रखणगे, जयपुर अधिवेशन कांग्रेस पार्टी का, कांग्रेस पार्टी की प्रधान सोनिया गांधी जी ने यह गल कही सी कि जिहड़ा बंदा पार्टी च आएगा घट्टो घट 4 साल उन्होंने पार्टी की सेवा करनी पएगी, उस तो बाद वो टिकट का हकदार होएगा। लेकिन पंजाब विच हुण जिहड़े हालात ने घट्टो घट 2 बंदे तो नजर आ रहे हैं, जलंधर कैंट वाली सीट या अमृतसर ईस्ट वाली सीट, उहदे ते नियम लागू नहीं हो रहा। और दूजे पासे कहा जाता है कि पार्टी आला कमान जो फैसला लवेगी वह भी मनिया जाएगा, वह पार्टी आला कमान का फैसला मान साहब तुहाडे तो जवाब है वह जो उन्होंने सीटा अनाउंस करांगे आप उदों ते दोबारा डिबेट करांगे, हाले तक नहीं हो, हाले तक वो बाद करांगे। हुण जिहड़ी मैं आप कर लिए जी अकाली दल ने ऑलरेडी जिहड़ियां ने सीटा अनाउंस कर चुके हैं, जिहड़े रीसेंटली ज्वाइन किए ने वो एक कर चुके हैं। राय साहब ने जिक्र किया है ये जिहड़ा दल बदलू का, मैं इन्हों थोड़ा जिहा याद करवाना चाहुंना कि उत्तराखंड के एक बड़ा क्लासिक एग्जाम्पल होया सीगा पिछे जे जदों उत्थे जिहड़ी कांग्रेस सरकार दे विचों डिफेक्शन करवा के वो सरकार डेग दित्ती, उत्थे गवर्नर रूल ला दिता, उस तो बाद सुप्रीम कोर्ट ने जिहड़ा है वो दोबारा उस कांग्रेस की गवर्नमेंट नूं रिवाइव किया। मैं ये कहना कि ये जिहड़ियां शरारतां जिहड़ियां हैगियां ने जिहड़ियां एक जिहड़ियां बागियां दियां दल बदली दियां, ये कौन शुरू करदा है, ये कौन कित्थे हुंदा है? सारिआं ते रोक लगनी चाहीदी हैगी है। इत्थे ये ना करिए कि जी असीं ते कानून तुहाडे लई बण जे ते मेरे लई कोई बणे ना, इत्थे ये गलत गल हैगी है। गुरप्रताप सिंह मान साहब भी कह रहे हैं कि जे मुख्यमंत्री साहब ने बयान दिता है तो यह नियम सारिया से लागू होना चाहिए, खुद अकाली दल ने 4 अजिहे बंदियां नूं टिकट दित्ती है जिहड़े कि दूजे दलों नूं छड़ के आए ने। नवनीत जी कभी कोई यह कानून देखा कि जोड़ा कानून बने एक धिर से लागू हो दूजी से ना हो? जो कानून बन जाएगा यदि कि जरूरत है तो यह जे अब जो सिस्टम है राजनीति का वो तो सारे ही औखे ने कि जेडे बंदे केवल आपकी निजी राजनीति करने वास्ते आए हैं वो अज भी उस कानून के कमियां ने फायदा उठाते हैं, हर कोई जिहड़ा लोग भी परेशान होंदे ने कि उही राजनेता जिहड़ा कल एक पार्टी के गुण गाउंदा सी क्रिकेटर के गाउंदा सी अज उहनूं गाणा कढ़दा दूजे के गुण गाउंदा है, इस करके साडी ते मननी ना मननी आपां इक दूजे च नुक्स कटांगे, नुक्स कटण वाली गल नहीं गी। हिंदुस्तान के लोकतंत्र नूं मजबूत करन वास्ते, हिंदुस्तान की राजनीति नूं मजबूत करन वास्ते ते पाक ते पवित्र करन वास्ते ये कदम जिहड़ा है अगे भी चुकिया गया, पर उहदे च जिहड़ियां कमियां ने जवाब देना चाहते ऐड मैं करना चाह रहा। वल्टोआ साहब का कहना कि घट्टो घट कानून अजिहा होवे कि जिहड़ा बंदा हुण 2012 दीआं चोणां पिछली बार किसी होर पार्टी तो जाके वोट मंगता सी, अज जे होर किसी होर पार्टी तो जाके वोट मंग रहा है तो खुद उस बंदे नूं भी उस कैंडिडेट नूं भी आप सोचना चाहिए और घट्टो घट वोट करने वाली जनता नूं भी यह सोचना चाहिए। बिल्कुल नवनीत जी, ये जिहड़ा है वो बंदा बंदे की अथेंटिसिटी की रह जाती है, एक दिन एक बंदे की पार्टी की प्रशंसा कर रहा होंदा है और बढ़िया सारा मार मार के गल्ला करता है
और कुछ बाद उस पार्टी को निंदा होता है। मैं फॉर एग्जाम्पल आना मानयोग सिद्धू साहब का दिया शीशा सामने देखेंगे झाकेंगे मैं की बोलिया सोनिया जिन्हों कहते सोने की चीज सोनिया की चीज बनाना चाहता है राहुल पप्पू कहते क्या हूं जाके कहे बिग बॉस सर रिएक्शन राहुल क्या क्या ठीक है राय साहब मैं मेरे को समय राय साहब बहुत ज्यादा नहीं है मैं गुरु का सिख नवनीत जी वेखो दो इना एम एल ए जो आप पिछे जे आए ने अकाली दल तो महेशिंद्र सिंह निहाल सिंह वाला शेर सिंह घुबाया इस सरकार ने उन्होंने विजिलेंस के छापे मारे पुलिस भेजी भी वह जान ना जदों धक्के बर्दाश्त करके फिर कांग्रेस ज्वाइन करके बाद जोड़ा है बादल साहब न यह आ गया जी कि हम एक कानून बना दौ जे योजे इन्ना ही इन्हों है तो अपनी पार्टी का डेमोक्रेटिक सिस्टम जोड़ा ठीक कर जोड़ा है जी जे लीडर ने इन्हों के छड़ के नाल जान सिस्टम जे यदा मतलब ताकि पार्टी के इन्नी गिरावट आ चुकी है कि धड़ा धड़ लोग छड़ के कांग्रेस चलते पे ने रिएक्शन इस पूरी चर्चा का जो गल इतने राय साहब ने भी कही और विरसा सिंह वल्टोहा साहब ने भी जी गल इतने कही किड़े मुंह तो आखिरकार बंदा दूजी पार्टी तो जो वोट मंगन जाता अगली बार दर बदल तो बाद और दूजी एक चीज होर कि वह सारे बयान वो भुल जाता अखीरला कमेंट थोड़ा इस पूरी चर्चा से देखो ये सारा सिलसिला अभी डेमोक्रेसी कई सालों तो देखते आ रहे हैं मान साहब ने गल की उत्तराखंड की मैं उत्तराखंड तो अगे चलना कि अरुणाचल च सरकार नहीं बदली जिहड़े बंदे गल करते उन्हां दी अपनी मोरलिटी अपने सिद्धांत कित्थे जांदे हैं जित तक चोन सुधारा का सवाल है मैनू ये लगता है कि सब तो पहला राजनीतिक दलों नू अपने अंदर अपने आत्म झाती मारनी चाहिए है उस तो बाद कमेंट दे के इस सिरे ते नवे सिरे तो चोणा तो बाद कह लो हाले बहुत टाइम पिया पार्लीमेंट इलेक्शन इस चोणा के उत्ते चोन सुधारा उत्ते एक लंबी वड्डी बहस जिहड़ी है बहुत जरूरी है ताकि जिहड़ियां चोण विच खामियां ने चुनाव प्रणाली में खामिया ने उन्होंने खामिया दूर किया जा सके ठीक है ते कल मतलब खास गल यह है कि जनादेश मैं तुम्हें विचकार रोक रहा जी गल मैं हमने जिक्र मान साहब न कर रहा जो जयपुर अधिवेशन जो सारिया गल् हुई शायद पार्टियां भी कट्टे सारी कोई भी पार्टी हो भावें भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस होवे अकाली दल होवे पार्टियां भी अपने पार्टियां इस अवाम च बिल्कुल नंगिया ने कि अरुणाचल च सरकार किवें बदली ये भी सानू पता है उत्तरांचल डिफेक्शन नू लैके की भूमिका निभाई किसी ने किसी पार्टी ने भी मैं किसी पार्टी खास तौर पर नाम नहीं लेना चाहता और क्या यह जा रहा है कि हुण आने वाले दिनों में तमिलनाडु में भी इदां दी जिहड़ी है रवायत है जिहड़ी अरुणाचल का जिहड़ा सिलसिला है वो उत्थे दोहराया जा सकता है मैनू एक गल समझ नहीं आती कि बयान तो सारे वड्डे वड्डे दिंदे ने लेकिन जनादेश जो चुराया जाता जरा मैंडेट किसी होर दे कोल है तुसी डिफेक्शन करके या कुछ और करके उन्होंने जनादेश चोरी कर लेने ये सारी वड्डी गल जी है लोकतंत्र की पवित्रता उत्ते सब तो वड्डा दाग है मैं ये कहना कि पहला राजनीतिक दल अपने आप को सुधारन जे तुसी ये कहते कि मीडिया अपना कंडक्ट जिहड़ा वो दिखना चाहिए मैं ये गल कहना कि राजनीतिक दलों भी अपनी अंदर झात मारनी चाहिए है और ऐसे रूल्स जिहड़े है वो कायम करने चाहिए ताकि दल बदल नू ज्यादा वधेरे तौर पर बहुत ज्यादा प्रोत्साहन ना मिले कानून कड़े करने की लोड़ हैगी बहुत बहुत धन्यवाद वल्टोहा साहब गुरप्रताप सिंह मान साहब मनजीत सिंह राय जी और हरीश चोपड़ा जी तुहाडा भी बहुत बहुत धन्यवाद इस चर्चा में शामिल होने के लिए वड्डा सवाल यही बने हुआ है कि जिहड़ी बहस हुण दल बदल कानून नू कड़ा करन नू लैके छिड़ी कि अगे तक जाती है इजाजत दिओ धन्यवाद सत श्री अकाल।